Assalamu alaikum. How are you all? Hope all of you are doing well. Welcome to my YouTube channel Learning Hub. Today I am going to tell you about the sound of letter C. C यानी कहाँ पे जो लेटर सी है उसकी आवाज़ काफ की आती है और कहाँ पे लेटर सी की जो आवाज़ है सॉफ्ट एस या सीन की आती है। सी का कैट, सी सा सर्कल। अब उसके लिए हमें देखना ये है, अगर सी के बाद आई ई वाई आए तो ये सॉफ्ट एस या सीन की आवाज़ देता है। फॉर एग्ज़ाम्पल सिनेमा। अब सी के बाद आई है तो ये एस की आवाज़ देगा सिनेमा। इसी तरह साइक्लोन, क्योंकि सी के बाद वाई है। इसी तरह सर्कल, सी के बाद फिर आई आ गया तो ये एस की आवाज़ देगा। सिटीज़न, राइस, सेंचुरी, पीस, फोर्स। अब हमें देखना है कि सी की आवाज़ जो है के में कब तब्दील होती है। अगर सी के बाद ए ओ यू आर के टी हो तो ये के या काफ की आवाज़ देता है। फॉर एग्ज़ाम्पल कैप। अब सी के बाद ए आ गया तो ये काफ की आवाज़ देगा। कैप, कॉट, कैटल, क्रो, कट, बैक। ठीक हो गया। नेक्स्ट वन थिंग मोर, अगर सी के बाद आई ए या ई ए आ जाए तो ये शीन की आवाज़ देता है। आई ए या ई ए आ जाए तो ये शीन की आवाज़ देगा। फॉर एग्ज़ाम्पल ओशन। अब सी के बाद ई ए है तो ये क्या हुआ, ओशन। सोशल, म्यूजिशियन। अगर इन चीज़ों को फॉलो करें, बच्चों का कंसेप्ट क्लियर करा दें तो इससे रीडिंग में बहुत ज़्यादा आसानी होती है। थैंक यू सो मच।